सब्सक्राइब करें डॉक्टर मासूम करीम चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट। व्यूअर माई सेल्फ डॉक्टर मासूम करीम, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे इन्फ्लुएंजा के बारे में। दोस्तों, सर्दी के मौसम है। सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंजा की समस्या होता है। सर्दी, खांसी, जुकाम, साथ साथ हेडेक की समस्या बहुत ज़्यादा होता है। फीवर की समस्या बहुत ज़्यादा आजकल सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा देखते हैं हम। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे जर्मन होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में, जो इन्फ्लुएंजा या सर्दी, खांसी, साथ साथ दोस्तों जो पोस्टर की समस्या होता है। देखा जा सकता है कि सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा पेशाब की समस्या होता है। तो इन सबों को ठीक करने के लिए जर्मन होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में बात करेंगे, जो बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं इन्फ्लुएंजा को ठीक करने के लिए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना इस तरह की हेल्थ रिलेटेड और नॉलेजेबल वीडियो हमेशा डालते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में जिस मेडिसिन के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ वो मेड इन जर्मनी की मेडिसिन, डॉक्टर रेकोय की R6 की मेडिसिन R6। दोस्तों, R6 ये जो मेडिसिन है बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। अगर आपको जो है अचानक सर्दी की समस्या हो, अचानक खांसी की समस्या हो, या देखा जा सकता है कि फीवर की समस्या हो या हेडेक की समस्या हो, तो दोस्तों इन सबों को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। तो बात कर लेते हैं इस मेडिसिन में कौन सी मेडिसिन मिलाया गया है, कौन सी मेडिसिन जो कि कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इसमें जो मेडिसिन मिलाया गया है वो है बैप्टिसिया। दोस्तों, बैप्टिसिया जो है एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं फीवर को ठीक करने के लिए। अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा बुखार की समस्या है, बुखार को ठीक करने के लिए, या दोस्तों देखा जा सकता है हेडेक की समस्या है, तो बैप्टिसिया जो है एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं तुरंत से ठीक करने के लिए। साथ साथ दोस्तों इसमें जो दूसरे मेडिसिन डाले गए वो है ब्रायोनिया। दोस्तों, ब्रायोनिया जो है एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं अगर हेडेक की समस्या हो, साथ ही साथ दोस्तों देखा जा सकते है फीवर की समस्या हो या इन्फ्लेमेशन की समस्या हो, तो दोस्तों ब्रायोनिया बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं इन सबको ठीक करने के लिए। साथ साथ दोस्तों इसमें जो मेडिसिन डाले गए वो है दोस्तों कैम्फोरा। कैम्फोरा जो मेडिसिन है बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं शरीर में, पूरा शरीर में अगर दर्द हो या इन्फ्लुएंजा की समस्या को ठीक करने के लिए कैम्फोरा बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इसमें डाले गए हैं कोस्टिकॉम। कोस्टिकॉम जो मेडिसिन है, अगर आपको जो प्रोस्टेट की समस्या हो, बहुत ज़्यादा पेशाब की समस्या होता है, सर्दी के मौसम के कारण देखा जा सकते हैं बार बार पेशाब लगते हैं, पेशाब की समस्या के साथ साथ बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या हो, तो दोस्तों खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए कोस्टिकॉम बहुत ही इफेक्टिव बात काम करते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं और जो मेडिसिन इसमें मिलाया गया है वो है दोस्तों फिरामफॉस। दोस्तों, फिरामफॉस जो मेडिसिन है बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं हेडेक की समस्या को ठीक करने के लिए, फीवर के समस्या को या इन्फ्लेमेशन को ठीक करने के लिए फिरामफॉस बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इस मेडिसिन जो मिलेगा अगले मेडिसिन वो है जेल्सिमियम। दोस्तों, जेल्सिमियम तो एक बहुत ही इफेक्टिव काम करने वाला मेडिसिन है बुखार के लिए। अगर बुखार की समस्या के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेडेक की समस्या है या डलनेस हमेशा लगे रहते हैं दोस्तों, तो जेल्सिमियम बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं इनको ठीक करने के लिए। दोस्तों, इसमें डाले गए आखिरी जो मेडिसिन है डाले गए वो है सेवाडिला। दोस्तों, सेवाडिला जो मेडिसिन है ये भी इन्फ्लुएंजा को कवर करने वाला मेडिसिन है। सब चीज़ें दोस्तों बुखार या हो या सर्दी की समस्या हो, सब ठीक करने के लिए सेवाडिला एक बहुत ही इफेक्टिव काम करने वाला मेडिसिन है। तो दोस्तों, ये जो मेडिसिन है लगभग आपको 220 रुपीज़ में सभी मेडिसिन सब जो है आपको ये मेडिसिन मिल जाएगा। दोस्तों, इसका लेने की तरीका का आप एक्यूट कंडीशन हो, अचानक अगर इन्फ्लुएंजा या सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो, तो आप हर 30 मिनट के बाद इस मेडिसिन को 10 बूंद करके आप जो है थोड़ा सा पानी के साथ लीजिए। दोस्तों, ये जो है 2 से 3 घंटे के अंदर आपको जो फिट कर देंगे। कोई भी समस्या हो तो दोस्तों ये जो है एक्यूट कंडीशन के लिए आप 1/4 कप पानी के साथ 10 बूंद करके हर 30 मिनट में लीजिए। अगर आपको जो बुखार तो थोड़ा लॉन्ग टाइम से है तो दोस्तों उसको जो आप दिन में 4 बार लीजिए।
थोड़ा सा पानी के साथ 15 बूंद करके मिला के आपको लेना है। दोस्तों ये मेडिसिन जो है बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। आपको ये मेडिसिन सभी बड़े होम्योपैथी मेडिसिन सब में आपको मेडिसिन मिल जाएगा। डॉक्टर रेको एक R6 जो है ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश और मस्त रहिए।